हेलो फ्रेंड्स, मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ Realme का Narzo 20A फ़ोन है। इसका चार्जिंग जैक कैसे चेंज किया जाता है। मैं आप लोगों को आसानी तरीके से जैक चेंज करना सिखाता हूँ। आज इस वीडियो में आप अंत तक बने रहिए। पहले फ़ोन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद फिर मैं बता रहा हूँ कैसे चेंज किया जाता है। स्क्रू को खोल लेना है फटाफट। उसके बाद दिखा रहा हूँ कैसे चेंज किया जाता है। स्क्रू निकल गया, ओपन कर लिए। पीसीबी को निकालना है, सीसी बोर्ड को निकालने के बाद देखो इसको फिट कर देंगे। इस पर वो लगाएंगे, पेस्ट लगाएंगे। ज़्यादा पेस्ट नहीं लगाना है ताकि साइड में माइक रहता है उस पर कोई असर ना पहुँचे। सोल्डिंग की मदद से जैक को निकालने पर माइक ख़राब नहीं होता है और एसएमडी मशीन से माइक जल्दी ख़राब होता है, इसलिए मैं सोल्डिंग से ही निकाल रहा हूँ। इसको अच्छी तरह से साफ़ करना है रिसोल्ड वायर से। इसका रंगा निकालेंगे। उसके बाद जैक इसमें बैठा देंगे। बैठाने के बाद फिर थोड़ा थोड़ा सोल्ड करना है। आप देख रहे हैं, बिल्कुल आसान तरीके से मैं बता रहा हूँ, आप भी कर सकते हैं। सोल्डिंग कर लिए हैं ठीक से। उसके बाद मैं लगा के चेक कराऊंगा। थोड़ा सा अच्छी तरह से सोल्ड कर लेना है ताकि बार बार जैक ख़राब ना हो। सोल्डिंग हो गया है। अब मैं सेट करा के फ़ोन में दिखा रहा हूँ चार्ज हो रहा है नहीं। फ़ोन 1% भी चार्ज नहीं है। देखो लगा के मैं चेक करा रहा हूँ। बैठा लेना है ठीक से। उसके बाद चार्जर लगा के चेक करा रहा हूँ आपको। जैक चार्जर में लगाए हैं, चार्जिंग उठा लिया है। उठाने के बाद डायरेक्ट फ़ोन ऑन हो रहा है। ऐसा सिस्टम होता है कई फ़ोन में कि ऑन हो जाता है, कोई ऑन हो रहा है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए बने रहें हमारे यूट्यूब चैनल पर।